हेलो दोस्तों, वेलकम टू जयदेव इलेक्ट्रॉनिक्स। तो दोस्तों, मैं आज आप लोगों को दिखाऊंगा कि एक बुलेट फैन में सबसे पहले देखते हैं कि इसमें क्या फॉल्ट है। तो दोस्तों देखिए, लाइट पे लगाने पे बहुत ही ज़्यादा झनझनाहट और आवाज़ कर रहा है। तो दोस्तों, इसे हम खोल के देखेंगे कि क्या फॉल्ट है। तो दोस्तों, इसे हम क्या फॉल्ट है उसको दिखाएंगे और इसे चेंज करने का सबसे आसान तरीका हम आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो पे बने रहे, आप लोगों को बहुत ही कुछ सीखने को मिलेगा। तो दोस्तों, हमने सभी नॉट को खोल लिया। अब इसका कॉइल को खोल के देखते हैं कि क्या फॉल्ट है। तो दोस्तों, ये मेरा कॉइल है। इस कॉइल को हम साइड पर रख देते हैं कि ये मेरा कॉइल ओके है। तो दोस्तों, इसमें जो मेरा प्रॉब्लम है आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। देखिए, ये जो सापट है, ये सापट भी कट गया है और इसमें एक नीचे बूस भी है, उस बूस भी कट गया है। तो दोस्तों, हमें ये दोनों सापट और बूस को चेंज करना पड़ेगा। तो दोस्तों, हम इसे बिना लैद में ले जाएं, हम अपने हाथ से इसे चेंज करके आप लोगों को दिखाऊंगा। और ये जो बहुत ही आसान तरीका हम बताऊंगा, आप लोग इसे अपने से भी चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमें इसे निकालने में थोड़ा परेशानी हो रहा है, तो हम फाइल की सहायता से इसको स्मूथ कर लेते हैं। तो दोस्तों देखिए, मेरा सापट निकल गया और ये मेरा बूस है। तो दोस्तों, हमें सबसे पहले सापट निकालने के लिए इस तरह हैमर से इसको निकाल लेते हैं। तो दोस्तों देखिए, कितना आसानी से मेरा सापट निकल गया है। ये मेरा सापट निकल गया है। दोस्तों, अब हम इसे बूस निकाल के आप लोगों को दिखाऊंगा। तो दोस्तों, बूस निकालने के लिए हमें चाइनीज काठी का उपयोग कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों को चाइनीज काठी बहुत ही आसानी से कहीं पे भी मिल जाएगा। तो दोस्तों, बूस को निकालने के लिए यहाँ पे दिखाऊँ, यहाँ पे देखिए जो एल्युमिनियम का रिपीट दिया गया है, हम ये चारों रिपीट को निकाल के उसके बाद हम इस बूस को चेंज करके आप लोगों को दिखाएंगे। तो दोस्तों देखिए, ये मेरा
जो कंपनी बूस दिया है ये लोहा का बूस है और इसमें 034 नंबर लिख रहा है। तो दोस्तों ये एकदम डुप्लीकेट और बेकार का रद्दी बूस है। तो दोस्तों अब हम इसमें कॉपर का ओरिजिनल 034 बूस और ये वाला सापट को लगाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसका सापट को ठोक लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सापट को यहाँ बीचों बीच लाके इसे ठोक के बराबर कर लेना है हैमर से हिट करके। तो दोस्तों देखिए मेरा सापट लग गया है। तो दोस्तों हम इसमें दूसरा टाइप का सापट लगा रहे हैं। आप चाहे तो ऐसा भी सापट लगा सकते हैं। तो दोस्तों उसके बाद हमें बूस लगाने के लिए इस बूस को यहाँ पे बीचों बीच होल पे रख के उसके बाद इस रुई को सेट करके उसके बाद ये जो पत्ती है स्प्रिंग टाइप के इस पत्ती को लगा के और ये ढक्कन को भी लगा के हम इसको स्क्रू कस के इसे फिट कर लेंगे। तो दोस्तों बूस लगाने के बाद हमें थोड़ा सा मोबिल दे देनी है। मोबिल देने से मेरा फ़ैन बहुत ही स्मूथ और बेस्ट वर्क करेगा। दोस्तों इसको ऐसे पकड़ के हम ये वाला स्क्रू स्टील स्क्रू के नाम से ये बाज़ार में बिकता है, आप इसे आराम से लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये सबसे आसान और बेस्ट ट्रिक है लगाने का। तो दोस्तों देखिए ये 034 नंबर का बूस है और बहुत अच्छा तरह से फिक्स हो गया है। तो दोस्तों इसी तरह हमें सेम इसको भी चेंज कर लेना है। तो दोस्तों इसे हम फिट करके आप लोगों को दिखाता हूँ। सबसे पहले हमें वायर को किसी एक होल से निकाल लेना है। दोस्तों उसके बाद हमें दोनों साइड पे ये वॉशर को लगा लेना है। तो दोस्तों देखिए इस होल से ये मेरा नहीं निकल रहा है क्योंकि हम हैमर से इसे हीट किए थे। तो दोस्तों हम इसे फाइल की सहायता से इसको स्मूथ कर देते हैं। दोस्तों देखिए आसानी से चला गया।
हैमर से हमें चारों तरफ हिट करके इसे एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद सभी नट और बोल्ट को लगा के हम अच्छा तरह से इसे टाइट कर लेते हैं। तो दोस्तों अब इसमें पहले वाला जो पत्ती था हमें वो पत्ती नहीं लगेगा, अब हमें नॉट बोल्टो वाला पत्ती लगेगा जो इस तरह है। दोस्तों देखिए नीचे है, ये सब पत्ती लगेगा अब। तो दोस्तों इसको फिटिंग करने के लिए हमें चारों नॉट को बराबर से कस लेना है, एक साइड ज़्यादा एक साइड कम नहीं तो मेरा फैन चापट और हर्निंग टाइप का आवाज़ करेगा। उसके बाद मेरा ये अगर नहीं घूमे तो आप थोड़ा थोड़ा चारों तरफ हीट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये मेरा कॉमन है और ये दोनों मेरा कंडेंसर का वायर है, तो हम सेम उसी तरह इसे फिट कर लेते हैं। दोस्तों देखिए कितना हाई फाई स्पीड में घूम रहा है और थोड़ा सा भी हर्निंग टाइप का आवाज़ नहीं है। और सीरीज पे मेरा जल रहा है, सीरीज बॉल दिखा दो, सीरीज पे मेरा इतना बेस्ट पंखा घूम रहा है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब